कुछ बर्ड्स अपने लिए इतने खूबसूरत घर बनाते हैं कि इंसान भी देख के हैरान रह जाते हैं। सबसे पहले बोअर बर्ड। ऑस्ट्रेलिया का ये आर्टिस्ट बर्ड अपनी फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए रंग बिरंगी चीजें कलेक्ट करता है, जैसे कि फ्लावर्स, बॉटल कैप्स और इवन प्लास्टिक, और फिर बनाता है एक आर्टिस्टिक नेस्ट। इसके बाद आते हैं वेबर बर्ड। इस बर्ड का नेस्ट तो एक इंजीनियरिंग का कमाल है, क्योंकि ये पतले पतले ग्रास स्टेम से लटकता हुआ एक बास्केट जैसा नेस्ट बनाता है। मतलब बिल्कुल एक झूला लगता है पेड़ के ऊपर। इसके बाद आते हैं सोशिएबल वेबर। दरअसल ये बर्ड एक टीम वर्क का मास्टर है। डोजेंस ऑफ बर्ड्स मिलके एक ही जेंट नेस्ट बनाता है, जिसके अंदर 100 तक बर्ड्स एक साथ मिलकर रह सकता है। मतलब एक नेचुरल बर्ड अपार्टमेंट समझ लो।